أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ہر سیاہ رات میں سورج ہے حدیثیں ان کی قرآن اور حدیث نہ ہوتا تو زمانہ میں اندھیرا ہوتا ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے درود و سلام امام الہدا امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم پر واجب الاحترام معزز سامعین کرام 111 سال سے ہماری اس کانفرنس کا نام ہے اہل الحدیث اور اس آدمی پہ مجھے افسوس ہے کہ جس کو آج تک یہ پتہ نہیں چلا کہ اہل حدیث کون ہوتے ہیں لوگو اللہ کا قرآن اللہ نزل احسن الحدیث اور پیغمبر کا فرمان وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا پیغمبر حدیث بیان کرتے ہیں اللہ کے قرآن کی میں آپ کو دلیل دوں تو ضرورت نہیں ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ یہ ہے قرآن جس کو بھیجنے والا رب العالمین لانے والا جبرائیل امین جس کی قلب اطہر پہ آیا وہ رحمت للعالمین بلسان عربی مبین عربی زبان میں آیا پھر حدیث کی باری آئی تو مدنی کریم رؤوف الرحیم رحمت للعالمین سے امی جان نے ہماری امی نے مومنوں کی امی نے محبوب کریم کی اللہ اکبر زوجہ محترمہ نے یہ فرمایا کہ اللہ کے حبیب آپ کو کیسے پتا چلتا ہے ہمارے معاملہ میں آپ جو بات فرما رہے ہیں سنیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا تو قرآن نہیں پڑھتی قال نبأني العليم الخبير اللہ خبر دیتا ہے پیغمبر فرماتا ہے کیوں اللہ آپ جو فرما رہا ہے اپنے کلام میں کہ لوگوں دیکھو پیغمبر کون ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَجَعَلْنَا مُسْلِمِينَ لَكَ وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَعَرِنَا مَنَاسِكَنَا کیا فرمایا پیغمبر کو رسول اور نبی کو وَعَرِنَا مَنَاسِكَنَا اللہ خود طریقہ عبادت سکھاتا ہے اب بات آتی ہے عبادت اللہ کی کرنی ہے لیکن کیسے کریں جواب ملے گا جب تک اہل حدیث نہیں بنو گے
हदीस कॉन्फ्रेंस को नहीं मानोगे, अहले हदीस जमात को नहीं मानोगे, उस वक्त तक तुम्हें नमाज का पता नहीं चलेगा, क़याम का पता नहीं चलेगा, उस वक्त तक तुम्हें जनाजे का पता नहीं चलेगा, निकाह का पता नहीं चलेगा। क्यों? हुक्म कुरान में है, तरीका कहाँ है? मदनी पाक के फरमान में। अब नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को कौन तरीका सिखाता है? कौला नब्बानियल अलीमुल खबीर। अहले हदीस का मसलक ये है, कुरान और हदीस ना होता तो ज़माना में अंधेरा होता। अब मेरे मसलक की बात हो रही है, मेरे मसलक की मेरी जमात के नाम पे कॉन्फ्रेंस है, तो गौर करके जाएं। सारा वाज़ में नहीं करता, खुलासा पेश कर देता हूँ। जब मेरे मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह पर तरीके सिखाए हैं, वो कैसे हैं? शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी फरमाते हैं, 400 साल तक कोई फिकी मज़हब, कोई तकलीदी मज़हब नहीं था, कोई मुकल्लिद नहीं थे। और फिर हदीस में आता है, जब सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे, तमाम किस्म की धड़ेबंदी को ख़त्म करेंगे, जो लोगों ने नस्बतें की हुई हैं, चिश्ती, कादरी, सोरवर्दी, नक्शबंदी, ये जो सिलसिले बनाए हैं कि जनाब मालकी, शाफी, हम्बली, हनफी, ये सारे ईसा अलैहिस्सलाम आकर ख़त्म करेंगे। अब मैं आपसे पूछता हूँ, सुबह कोई पूछे कि अहले हदीस कॉन्फ्रेंस सियालकोट में थी और एक मरकज़ तौहीद से, डेरा गाजी खान से, दूर अफ्तादा इलाके से एक अल्लाह अकबर किसान का बेटा आया, तुमने क्या वाद याद किया? तो तुमने पैगाम देना है कि वो दलायल से कहता था कि लोगों का मज़हब नबी के 400 साल बाद भी नहीं था, और लोगों का अकीदा और मज़हब धड़ेबंदी सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद भी नहीं होगा। सिर्फ होगा तो क्या होगा? तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नती। अभी भी बात समझ नहीं आई तो सुने, कम पाक रसूल ने दो छोड़े, बदकिस्मत जेरा मुंह मोड़े। अल्लाह के महबूब ने कितनी चीज़ें छोड़ी हैं, एक कुरान, दूसरा क्या छोड़ा है? महबूब का फरमान, मेरे मसलक दी आशान तू पुछ, हदीस तू पुछ, कुरान तू पुछ, मेरा मसलक हनफी ना शाफी, मैनू दीन मुहम्मद है काफी, मैं मुकल्लिद हम्बल ना मालिक दा, मैं मुती हाँ रसूल तो खालिक दा, इतात नबी है इतात अल्लाह आ किताबुल हुदा, फुरकान तो पुछ, साढ़े मसलक दिया शान तो पुछ, हदीस तो पुछ, कुरान तो पुछ। सिर्फ आदमी ये कहे कि कुरान पे चलेंगे, हदीसें बाद में लिखी गईं, मैं कहता हूँ आप कुरान को पढ़ें, आपको अभी दलायल मिलेंगे कि लोग जितने तबाह व बर्बाद हुए हैं, जलील व ख्वार हुए हैं, वो पैगंबर की ज़बान को, बात को, फैसले को ना मानने की वजह से हुए हैं। उसकी दलील क्या है? दलील देखते जाएं। मेरे मदनी करीम को 40 साल तक सब लोग सादिक भी मानते थे, अमीन भी, दयानतदार भी। जब मदनी पाक ने अपनी दावत का फैसला फरमाया तो लोगों, वो मेरे नबी की जबान को, ऐलान को, फैसले को नहीं मानते थे। अल्लाह पाक ने फैसला फरमा दिया, हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम। उस वक्त तक ये मोमिन मुसलमान नहीं हो सकते जब तक आपकी हदीस को ना माने, आपके हुक्म को ना माने, सिर्फ कुरान को मानते रहें, सिर्फ ज़िंदगी बसर करते रहें। तो आप इनको समझा दें, क्या समझाना है?
पहली कौमें जो तबाह हुई है, लोगों जाओ पूरी दुनिया में पैगाम जा रहा है, नेट पे आप लिखें कारी अब्दुर्रहीम कलीम, अभी बात सामने आएगी कि कौमें क्यों तबाह होती हैं, ये अजाब क्यों आ रहे हैं। इत्थे जो कुछ पिया होंदे साडे कसूरन, फिल्मां ते गाने घर घर फतूरन, नमाजा तो थी गए अक्सर लोग दूरन, छोटे वड़े हट गए हक वाले राह तू, कुरान हदीस के रास्ते से हटने की वजह से अजाब आए हैं। अजाब कैसे आते हैं? वलकद आतैना मूसल किताब मिन बादी मा अहलकनल कुरूनल उला। अहले इल्म से सीखो कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की कौम, फिरौन की पूरी जमात, वो तबाह बर्बाद हलाक क्यों हुई है? उनकी हलाकत कुरान बता रहा है कि किताब बाद में आई है। मिन बादी मा अहलकनल कुरूनल उला, अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो तौरात को नहीं मानते थे, नहीं तौरात तो नहीं आई, उनको हलाकत क्यों मिली? उनने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की हदीस पाक को नहीं माना। किसको नहीं माना? जितनी कौमें हैं, मेरी बात नहीं, ये कुरान की बात है, सच के ऐलान की बात है, हक के बयान की बात है, दिलों के नूर की बात है, जीने के शऊर की बात है। वो पैगंबर के फैसले को ना मानने की वजह से अपनी मर्जी की बातें करते थे, अपने फिरौन के पीछे चलते थे, लेकिन पैगंबर के फैसले को ना मानते थे, जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने उनको तबाह बर्बाद कर दिया। दर रहमत दे बंदन बंदन दर से कुरान, सजा पिया चेंदा जो सारा है जहां, लख लोग मर गए ऐसी को वायरस आई, लख लोग मर गए, आया है तूफान वस्ते जुदा थे, फेणी भिरा तू अल्लाह बचा घन वायरस वबा तू, साडी है तौबा हर एक गुनाह तू। लोगो अहलुल हदीस ऐसा मसलक है जो पैगंबर की जात को भी बयान करता है। जब जात की बारी आई, हमने ऐलान किया हर बड़े से बड़ा मौजूद है, मोहम्मद पाक से बड़ा कोई आया नहीं। बस है जी, आधा घंटा आपने कहा। आप देखें, जब बात की बारी आई तो क्या कहा कि हर बड़े से बड़ा मौजूद है, मोहम्मद से बड़ा नहीं आया। ये किस्मत की बात है, नसीबों की बात है। मैं तो जल्दी में बात कर रहा हूं, खुतबा भी नहीं पढ़ रहा, लेकिन आप फैसला देखो। आधा घंटा आपने दिया, आधा घंटा तो ठहरे। अल्लाह से दुआ कर देखें, अल्लाह हमारे इस प्रोग्राम को, अल्लाह हमारे इस प्रोग्राम के करने वालों को, हमारे तमाम भाई भाई भाइयों को, सबको अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, और जो दुनिया में जिंदा हैं उनको अल्लाह सेहत सलामती अमन व सलामती वाली जिंदगी दे। मैं फैसला सुना रहा हूँ कुरान का, ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फौक सौति नबी। पैगंबर की हदीस और बात से किसी की बात ऊपर नहीं हो सकती। क्यों नहीं होती, उसकी क्या वजह है? फरमाया जो अहले बैत हैं, जो सहाबा किराम हैं, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति वयुतहिरकुम ततहीरा वज़कुरना मा युतला फी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाह वल हिकमा। पैगंबर के सहाबा, सहाबा के मानने वाले, कियामत तक आयातिल्लाह एक
तो कुरान को पढ़ते रहेंगे, वल हिकमा दूसरा पैगंबर की हिकमत वाली हदीस को पढ़ते रहेंगे, यही दावत देते रहेंगे। लोगों सब झूठ है, कुरान सच है, सब गलत है, हदीस हक है। अगर कुरान और हदीस ना होता दो बातें समझाई जा रही हैं। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा वइन कानू मिन कब्लु लफी ग़लाल मुबीन। अभी भी बात समझ नहीं आई तो अल्लाह के कलाम को किस किस मकाम से सुनाऊं। कुरान में ऐसी बातें मौजूद हैं कि जब तक हदीस को ना देखो कुरान समझ नहीं आता। आखिरी बातें करता हूं, सब भाई याद रख लें, कुरान उसको समझ आएगा जो अहले हदीस बनेगा, जो अहलुल हदीस नहीं बनता उसको कुरान समझ। जाओ पूछो, जाओ उनको सुनाओ। वअलस्सलासतिल्लदीना खुल्लिफू, कुरान फरमाता है कि तीन कौन थे जो पीछे रह गए। हदीस पढ़ोगे, पैगंबर का फरमान पढ़ोगे तो सहाबा के नाम आएंगे। और सुनाता हूँ, सुने। सानियस्नीन इधुमा फिलगार, एक के साथ दूसरे चले, ये एक कौन था, दूसरे कौन थे, कौन सी गार थी, कौन से लोग थे, उनके नाम क्या थे, वाक्या क्या था, सारी बातें अहले हदीस बनोगे तो तुम्हें समझ जाएंगी। कुरान बता रहा है, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिद्दकरी मिस्लु हज्जिल उनसयैन व इन कुन्ना निसान फौकसनतैन फलहुन्ना थुलुसा मा तरक व इन कानत वाहिदतन फलाहन निस्फ। फरमाया जिसकी एक बेटी हो वो आदमी फौत हो जाए, बेटा भी ना हो तो वो अपने बाप की आधी और निस्फ जायदाद की मालिक बनेगी, और बाकी आधी किसको मिलेगी। जब तक हदीस पाक को नहीं पढ़ोगे अहले हदीस नहीं बनोगे। आज भी देखो पूरी दुनिया में एक मसला तलाक का है, जो मौलवी अपनी बेटी के लिए पसंद नहीं करता कि मेरी बेटी से जराना लगाकर कोई ले जाए और मस्जिद उसका निकाह करे तो मैं बर्दाश्त करूं। जो हनफी जो शाफी जो दुनिया के लोग अपने लिए पसंद नहीं करते वो अल्लाह अकबर अहले हदीस हैं, जो पूरी दुनिया में फतवा दे रहे हैं कि लोगों ला निकाह इल्ला बिवलीयिन, लोगों की इज्जत का दिफा किया तो अहले हदीस ने किया, लोगों की नमाजें दुरुस्त कराई तो अहले हदीस ने कराई, दुनिया वालों को समझाया। मन अता मुहम्मदन फकत अता अल्लाह वमन असा मुहम्मदन फ़कद अस्सल्लाह। ये ना हो कि कल मेरा मालिक मुझसे पूछे कि इतनी दूर के सफ़र करके इतनी रात को बेदार रहकर इतनी अपने आप को तवानाई के अल्लाह अकबर बीमारियों की वजह से थका थका कर तू बयान करता था लोगों को राज़ी करने के लिए। नहीं, सबसे पहले पूछा जाएगा सारे जहलां कनू पहले गर्क थी सी ऊ मौलवी दा बेड़ा जय पढ़ कुरान नहीं कीता इथे झूठ तो सच दा नखेड़ा। सुनो, अहले हदीस वो मसलक हैं, अहले हदीस वो दावत हैं, अहले हदीस वो पैगाम हैं। हर एक की सनद पे एतराज होता है, जब सनद सहाबा तक जाती है तो कहते हैं अब एतराजात ख़त्म। हर बात पे एतराज होता है, जब बात कुरान तक जाती है तो बात ख़त्म हो जाती है। अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह हमें आमिल बिल हदीस आमिल बिल कुरान बना। अल्लाह हमारा आना कबूल फरमा, अल्लाह हमारा सुनना कबूल फरमा। अल्लाह जितनी मेरे बहन भाई नेक मुरादे नेक इरादे लेकर आए हैं सबके नेक इरादे कबूल फरमा। अल्लाह मेरे भाई फैसल
साहब को मलिक फैसल को सियत अता फरमा, मलिक औरंगजेब साहब और जितने भी उनके दोस्त हैं पूरी जमात को अल्लाह इज्जत अता फरमा। जितनी हमारे साथी इंतजाम कर रहे हैं, रात को बेदार हैं, बच्चे आए हैं, अल्लाह सबकी नेक मुरादें नेक इरादे कबूल फरमा, हमारे वतन की पाकिस्तान की खैर फरमा, और पाकिस्तान के जो लोग मुहाफिज हैं अल्लाह उनकी खैर फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। फकीरा न आए सदा कर चले, अल्लाह तुम्हें खुश रखे ये दुआ कर चले। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाही रब्बिल आलमीन।